आज मैं मोमोज बना के आपको दिखाऊंगी। ये सारा मोमोज का इंग्रेडिएंट है मैदा, कैबेज, ऑनियन, कैप्सिकम, लहसुन और ये पनीर है। तो पहले हम मोमोज बनाने के लिए मसाला तैयार करेंगे जो हमको स्टफ़ करना है। स्टफिंग के लिए पूरा ये तैयार करेंगे। लेंगे पैन में 4 टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे, थोड़ा सा ज़ीरा डाल देंगे। हमको ये मीडियम फ्लेम पे बनाना है। लहसुन डाल देंगे, ये कैप्सिकम इसको भी डाल देंगे। इसको थोड़ा सा ऐसे फ्राई कर लेंगे। ऑनियन, ये ग्रीन चिल्ली है, इसको भी डाल देंगे। फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। हल्का फ्राई करना है हमको। ऑनियन को ब्राउन होने तक फ्राई करना है। ये हल्का ब्राउन हो गया है। अब इसमें चीज़ डाल देंगे। इसको भी फ्राई करेंगे, 2 मिनट के लिए पकाएंगे। ये चीज़ भी 2 मिनट तक पका लिए हैं। अब इसमें कैबेज डाल देंगे। इसको भी 1 मिनट के लिए पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे। ये पूरा हो गया है। अब इसमें नमक डाल देंगे। आप अपने अनुसार डाल सकते हो स्वाद के, जितना आपको पसंद है आप डाल सकते हो। मिक्स कर देंगे। थोड़ा सा विनेगर डाल देंगे। ये पूरा मसाला मोमोज का रेडी हो गया। इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का हल्का सबको फ्राई करना है। मोमोज बनाने के लिए हम डो रेडी करेंगे। इसमें नमक डाल देंगे और 2 टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे और इसको गर्म पानी से जैसे आटा गूंथते हैं वैसे इसका डो रेडी कर लेंगे। ये डो पूरा बन के रेडी हो गया है। अब मोमोज के स्टफिंग के लिए स्टार्ट कर रहे हैं। ये छोटी सी लोई लेंगे, इतनी देख सकते हो। इसको पूरी की तरह छोटा छोटा बेल लेंगे। अब इसमें जो हमने मोमोज का मसाला बनाया था वो स्टफ़ करेंगे। तो मैं स्टफ़ ऐसे करने जा रही हूँ। लास्ट वाला है, ये ऐसे
स्टफ करके पूरा शेप की तरह इसको रेडी कर लेंगे। ये पूरा स्टफ होके रेडी हो गया है। तो पहले मैं थोड़ा सा इसको ऑयल से ग्रीस कर दूंगी। इसको पूरा ग्रीस कर देंगे। जो ये मोमोज है इसमें एक एक करके ऐसे रख देंगे। ये मैंने पतीला लिया है, इसमें पानी डाल दिया है, इसको स्टीम करेंगे, ऐसे रख देंगे। अब इसको ढक देंगे और हर 5 मिनट के बाद ये पूरा बन के रेडी हो गया है। इसको हर 5 मिनट बाद चेक करते रहना था। तो मैं अब सब मोमोज को निकाल लूँगी। मोमोज बन के रेडी हो गया है, देख सकते। फ्राई करने के लिए ऑयल ले लेंगे कढ़ाई में। अब इसको धीमे फ्लेम में फ्राई कर देंगे मोमोज को। स्टीम होने के बाद मोमोज बहुत अच्छी तरह से फ्राई होते हैं। ये हल्का हल्का ब्राउन होने लगा है, आप देख सकते हो, दिख रहा है पूरा हल्का हल्का ब्राउन हो रहा है। अब इसको निकाल देंगे। मोमोज बन के रेडी हो चुके हैं।